घर से निकलते ही अगर ऐसे बादल आपको दिखाई दे तो जल्दी वापस घर में घुस जाना, क्योंकि ये है मामाटस क्लाउड, जो कि बहुत ही ज्यादा रेयरली बनती है और इन्हें देखकर ऐसा लगता है कि आकाश में रुई के गुब्बारे तैर रही हो। वेल, कुछ टर्कियों को ये बादल का डिजाइन कुछ और ही दिखता है, इसलिए तो इसका नाम मामाटस क्लाउड रखा है। जब ये बादल आसमान में छाता है, अक्सर देखा गया है कि अपने साथ भयानक तूफान और टर्नाडो लाता है, जिससे धरती पर तबाही आती है। तो आप जब भी देखें तब अपने घर में घुस जाना। ऐसे भी मजेदार जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।